बोलो हनुमान बाबा की जय। बोलो रामचंद्र भगवान की जय। बोलो सीता माता की जय। बोलो लक्ष्मण जी की जय। बोल गणेश भगवान की जय। बोलो शंकर भगवान की जय। पति देवता सुतिय मन सिय साथरी देख बिहरत हृदय न हरि हर पवित्र कठिन विशेष सियापत रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी दीन दयाल विरद संभारी हरऊ नाथ मम संकट भारी। उन श्रेष्ठ पतिव्रता स्त्रियों में शिरोमणि सीता जी साथरी कुछ सैया देखकर मेरा हृदय है हराकर दहलकर फट नहीं जाता। हे शंकर, यह वज्र से भी अधिक कठोर है। लालन जोग लखन लगुलोने भै न भोए अस अहै न होने पुरजन प्रिय पितु मात दुलारे सिय रघुवीर प्राण प्यारे। मेरे छोटे भाई लक्ष्मण बहुत ही सुंदर और प्यार करने योग्य हैं। ऐसे भाई ना तो किसी के हुए न हैं न होने के ही हैं। जो लक्ष्मण अवध के लोगों को प्यारे, माता पिता के दुलारे और सीता राम जी के प्राण प्यारे हैं। मृदु मूरति सुख मार सुहाऊ तात बाऊ तन लाग न काऊ ते बन सहस विपत सब भांति निद्रे कोटे कुलिस एहि छाती। जिनकी कोमल मूर्ति और सुकुमार स्वभाव है, जिनके शरीर में कभी गर्म हवा भी नहीं लगी, वे वन में सब प्रकार की विपत्तियां सह रहे हैं। हाय, इस मेरी छाती ने कठोरता में करोड़ों वज्रों का भी निरादर कर दिया, नहीं तो यह कभी की फट गई होती। राम जन्म में जगु कीन उजागर रूपशील सुख सब गुण सागर। राम जन्म जगु कीन उजागर रूपशील सुख सब गुण सागर। पुरजन परिजन गुरु पितु माता राम स्वभाव सवै सुख दाता। श्री रामचंद्र जी ने जन्म अवतार लेकर जगत को प्रकाशित परम सुशोभित कर दिया। वे रूप शील सुख और समस्त गुणों के समुद्र हैं। पूर्वासी कुटुंबी गुरु पिता माता सभी को श्री राम जी का स्वभाव सुख देने वाला है।
बैरी ओ राम बढ़ाई कर ही बोलन मेलन बिन मन हर ही शारद कोटे कोटे सत शेषा कर ना सकहि प्रभु गुण गान लेखा। शत्रु भी श्री राम जी की बढ़ाई करते हैं। बोलचाल, मिलने के ढंग और विनय से वे मन को हर लेते हैं। करोड़ों सरस्वती और अरबों शेष भी प्रभु श्री रामचंद्र जी के गुण समूहों की गिनती नहीं कर सकते। सुख स्वरूप रघुवंश मने मंगल मोद निधान ते सोवत कुश डासी महे विदगत अति बलवान से आपत रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम जय जय सिया राम जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन दीन दयाल बिरद संभारी हरौ नाथ मम संकट भारी। जो सुख स्वरूप रघुवंश मणि श्री रामचंद्र जी मंगल और आनंद के भंडार हैं, वे पृथ्वी पर कुशा बिछाकर सोते हैं। विधाता की गति बड़ी ही बलवान है। राम सुना दुख कान न काऊ जीवन तारु जिम जोग वैराऊ पलक नयन फने मन जेहि भांति जोगो वही जननी सकल दिन राति। श्री रामचंद्र जी ने कानों से भी कभी दुख का नाम नहीं सुना। महाराज स्वयं जीवन वृक्ष की तरह उनकी सारी सार संभाल किया करते थे। सब माताएं भी रात दिन उनकी ऐसी ही सार संभाल करती थीं, जैसे पलक नेत्रों की और सांप अपनी मणि की करते हैं। ते अब फेरत विपिन पदचारी कंद मूल फल फूल आहारी धिग के कई अमंगल मूला भयस प्राण प्रिय तम प्रतिकूला। वहीं श्री रामचंद्र जी अब जंगलों में पैदल फिरते हैं और कंदमूल फल तथा फल फूलों का भोजन करते हैं। अमंगल की मूल केकई को धिक्कार है, जो अपने प्राण प्रियतम पति से भी प्रतिकूल हो गई। मैं धिग धिग अग उदेद अभागी सब उत्पात भयो जेहि लागी कुल कलंको करे सृजेउ विधाता साईं दोह मोहे कीन कुमाता। मुझ पापों के समुद्र और अभागों को धिक्कार है जिसके कारण ये सब उत्पात हुए।
विधाता ने मुझे कुल का कलंक बनाकर पैदा किया और कुमाता ने मुझे स्वामी द्रोही बना दिया। सुनि सप्रेम समुझावो निसादु, नाथ कराई कत बाद विषादु। राम तुम्हाई प्रिय तुम प्रिय राम ही, यह निर्जोष दोष भेद बामहि। यह सुनकर निषाद राज प्रेम पूर्वक समझाने लगा, हे नाथ, आप व्यर्थ विषाद किस लिए करते हैं? श्री रामचंद्र जी आपको प्यारे हैं और आप श्री रामचंद्र जी को प्यारे हैं। यही निचोड़ निश्चित सिद्धांत है। दोस्तों, प्रतिकूल विधाता को है। विधिवाम की करनी कठिन, जेहि मातु कीनी बावुरी। तेहि रीत पुनि पुनि करहि प्रभु, सादर सराहना रावुरी। तुलसी न तुम सो राम प्रीतम कहतु हो, सोहे किए परिणाम मंगल जाने अपने। आनिए धीरज हिए। प्रतिकूल विधाता की करनी बड़ी कठोर है। जिसने माता कैकेयी को बावली बना दिया, उसकी मति फेर दी। उस रात को प्रभु श्री रामचंद्र जी बार बार आदरपूर्वक आपकी बड़ी सराहना करते थे। तुलसीदास जी कहते हैं, निषाद राज कहता है कि श्री रामचंद्र जी को आपने आपके समान अति प्रिय और कोई नहीं है। मैं सौगंध खाकर कहता हूँ, परिणाम में मंगल होगा। यह जानकर आप अपने हृदय में धैर्य धारण कीजिए। अंतर्जामी राम सकुच, सप्रेम कृपायतन। चलिए करई विश्राम, ये विचार दृढ़ आनी मन। श्री रामचंद्र जी अंतर्यामी तथा संकोच, प्रेम और कृपा के धाम हैं। यह विचार कर और मन में दृढ़ता लाकर चलिए और विश्राम कीजिए। सखा बचन सुने और धर धीरा, बाँस चले सुमे रत रघुबीरा। यह सुध पाई नगर नर नारी, चले विलोचन आरत भारी। सखा के वचन सुनकर हृदय में धीरज धरकर श्री रामचंद्र जी का स्मरण करते हुए भरत जी डेरे को चले। नगर के सारे स्त्री पुरुष यह श्री राम जी के ठहरने के स्थान का समाचार पाकर बड़े आतुर होकर उस स्थान को देखने चले। पर दक्षिणा करे करहि प्रणामा, देहि के कई खोर निकामा।
भरी भरी बार विलोचन लेहि बामो विधाता हैं दूषण देहि। वे उस स्थान की परिक्रमा करके प्रणाम करते हैं और केकई को बहुत दोष देते हैं। नेत्रों में जल भर भर कर लेते हैं और प्रतिकूल विधाता को दूषण देते हैं। एक सराहाई भरत सनेहु को कह न पत निवाहे उनेहु। निंदाहे आप सराहे निषादय को कह सकय विमोह विषादय। कोई भरत जी के स्नेह की सराहना करते हैं और कोई कहते हैं कि राजा ने अपना प्रेम खूब निभाया। सब अपनी निंदा करके निषाद की प्रशंसा करते हैं। उस समय के विमोह और विषाद को कौन कह सकता है। यही बेद राते लोग सब जागा भावेनुसार गुदारा लागा। गुरहि सुनावो चढ़ाई सुहाई नई नाव सब नई नाव सब मात चढ़ाई। इस प्रकार रात भर सब लोग जागते रहे। सवेरा होते ही सेवा खेवा लगा। सुंदर नाव पर गुरुजी को चढ़ाकर फिर नई नाव पर सब माताओं को चढ़ाया। चार घड़ी में जब गंगा जी के पार उतर गए तब भरत जी ने उतरकर सबको संभाला। प्रात क्रिया करि मातु पद बंद गुराई सिरनाय। आगे किए निषाद गण दीन कट कुचलाय। सियापत रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान हरि की जय। दंड चार महभा सब पारा उतर भरत सब सवै समारा। मंगल भवन मंगल हारी द्रवौस दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी हरहु नाथ मम संकट भारी। अब सो कृपा करहु ए बाती सब तज भजन करें दिन राति। प्रातः काल की क्रियाओं को करके माता के चरणों को वंदना कर और गुरुजी को सिर नवाकर भरत जी ने निषाद गणों को रास्ता दिखलाने के लिए आगे कर लिया और सेना चला दी। कियौ निषाद नाथ अग आई। मात पाल की सकल चलाई। साथ बुलाए भाई लघु दीना
विप्र सहित गवनम गुर कीना। निषाद राज को आगे करके पीछे सब माताओं को पालकियां चलाईं। छोटे भाई शत्रुघ्न को बुलाकर उनके साथ कर दिया। फिर ब्राह्मणों सहित गुरुजी ने गमन किया। आप सुर सरहि कीन प्रणाम, सुमरे लखन सहित सिय राम। गबने भरत पया देहि पाए, कोतल संग जाहि डोरियाए। तदंतर आप भरत जी ने गंगा जी को प्रणाम किया और लक्ष्मण जी सहित श्री सीताराम जी का स्मरण किया। भरत जी पैदल ही चले, उनके साथ कोतल बिना संवार के घोड़े बागडोर से बंधे हुए चले जा रहे हैं। कहे ही सुसेवक बारहि बारा, होई नाथ अश्व असवारा। राम पया देहि पाए सिधाए, हम कह रथ गज बाज बनाए। उत्तम सेवक बार बार कहते हैं कि हे नाथ, आप घोड़े पर सवार हो लीजिए। भरत जी जवाब देते हैं कि श्री रामचंद्र जी तो पैदल ही गए और हमारे लिए रथ, हाथी और घोड़े बनाए गए हैं। सिर भर जाओ उचित अस मोरा, सिर भर जाओ उचित अस मोरा। सब ते सेवक धर्म कठोरा, देखि भरत गते सुन मृदुबानी। सब सेवक गण गरहि गिलानी। मुझे उचित तो ऐसा है कि मैं सिर के बल चलकर जाऊं। सेवक का धर्म सबसे कठिन होता है। भरत जी की दशा देखकर और कोमल वाणी सुनकर सब सेवक गण गिलानी के मारे गले जा रहे हैं। भरत तीसरे पहर कह कीन प्रवेश प्रयाग। कहत राम सिय उमगे उमगे अनुराग। सियापत रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। प्रेम में उमंग उमंग कर सीताराम सीताराम कहते हुए भरत जी ने तीसरे पहर प्रयाग में प्रवेश किया। झलका झलकत पाए कैसे, पंकज कोस ओस कान जैसे। भरत पया देहि आए आजू, भयउ दुखित सुने सकल समाजु।
उनके चरणों में छाले कैसे चमकते हैं, जैसे कमल की काली पर ओस की बूंदें चमकती हों। भरत जी आज पैदल ही चलकर आए हैं। यह समाचार सुनकर सारा समाज दुखी हो गया। खबर लीन सब लोग नहाए, कीन प्रणाम त्रिवेणी आए। सविद सितासित नीर नहाने, दिए दान महेश्वर सन्माने। जब भरत जी ने यह पता पा लिया कि सब लोग स्नान कर चुके, तब त्रिवेणी पर आकर उन्हें प्रणाम किया। फिर विधिपूर्वक गंगा यमुना के श्वेत और श्याम जल में स्नान किया और दान देकर ब्राह्मणों का सम्मान किया। देखत श्यामल धवल हलोरे, पुलक शरीर भरत कर जोरे। सकल काम प्रद तीरथ राऊ, वेद विदित जग प्रगट प्रभाऊ। श्याम और सफ़ेद यमुना जी और गंगा जी की लहरों को देखकर भरत जी का शरीर पुलकित हो उठा और उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, हे तीर्थराज, आप समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। आपका प्रभाव वेदों में प्रसिद्ध और संसार में प्रकट है। मांगऊ भीख त्याग निज धर्म, आरत काहे न करई कुकर्म। अस जिय जाने सुजान सुदानी, सकल करहि जग जाचक बानी। मैं अपना धर्म ना मांगने का क्षत्रिय धर्म त्याग कर आपसे भीख मांगता हूँ। आर्त मनुष्य कौन सा कुकर्म नहीं करता, ऐसा हृदय में जानकर सुजान उत्तम दानी जगत में मांगने वाले की वाणी को सफल किया करते हैं, अर्थात वह जो मांगता है सो दे देते हैं। अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति न चहेउ निर्वाण। जन्म जन्म रते राम पद, यह वरदान न आन सियापत। रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरिओ जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। मुझे न अर्थ की रुचि इच्छा है, न धर्म की, न काम की, और न मैं मोक्ष ही चाहता हूँ। जन्म जन्म में मेरा श्री राम जी के चरणों में प्रेम हो, बस यही वरदान मांगता हूँ, दूसरा कुछ नहीं। जानहु राम कुटिल कर मोही, लोग कहे गुर साहिब द्रोही। सीता राम चरण रत मोरे,
अनुदित बढ़ाओ अनुग्रह तोरे। स्वयं श्री रामचंद्र जी भी भले ही मुझे कुटिल समझें और लोग मुझे गुरुद्रोही तथा स्वामी द्रोही भले ही कहे, पर श्री राम जी के चरणों में मेरा प्रेम आपकी कृपा से दिन दिन बढ़ता ही रहे। जलधु जन्म भरे सुरत बिसारऊ, जाचत जल पवे पहन डारऊ। चातक रटेने घटे घट जाई, बड़े प्रेम सबो भांति भलाई। मेघ चाहे जन्म भर चातक की सुधि भुला दें और जल मांगने पर वे चाहे वज्र और पत्थर ओले ही गिरावें, पर चातक की रटन घटने से तो उसकी बात ही घट जाएगी, प्रतिष्ठा ही नष्ट हो जाएगी। उसकी तो प्रेम बढ़ने में ही सब तरह से भलाई है। कन कहीं बान चढ़ई जिम दाहे, तिम प्रियतम पद नेम निवाहे। भरत बचन सुन माज त्रिवेणी, भई मृदुबाने सुमंगल देनी। जैसे तपाने से सोने पर आग चमक आ जाती है, वैसे ही प्रियतम के चरणों में प्रेम का नियम निभाने से प्रेमी सेवक का गौरव बढ़ जाता है। भरत जी के वचन सुनकर बीच त्रिवेणी में से सुंदर मंगल देने वाली कोमल वाणी हुई। तात भरत तुम सब विद साधु, राम चरण अन राग अगाधु। बाल गिलाने करौ मन माही, तुम सम राम को प्रिय नाही। हे तात भरत, तुम सब प्रकार से साधु हो। श्री राम जी के चरणों में तुम्हारा अथाह प्रेम है। तुम्हें व्यर्थ ही मन में गिलानी कर रहे हो। श्री रामचंद्र जी को तुम्हारे समान प्रिय कोई नहीं है। तन पुल के ऊहिए हर्ष सुने, बेनि बचने अनुकूल। तन पुल के ऊहिए हर्ष सुने, बेनि बचन अनुकूल। भरत धन्य कहे धन्य सुर, हर्षित बर सही फूल सियापत। रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल भरत संभारी, दीन दयाल बिरद संभारी। हरहु नाथ मम संकट भारी, अब सो कृपा करहु एहि भार।
अब तज भजन करें दिन राति। त्रिवेणी जी के अनुकूल वचन सुनकर भरत जी का शरीर पुलकित हो गया, हृदय में हर्ष छा गया। भरत जी धन्य हैं कहकर देवसा हर्षित होकर फूल बरसाने लगे। प्रमुदित तीरथ राज निवासी, बेखानस मृदु ग्रही उदासी, कहे परस पर मिल 10 पाँचा, भरत सनेहु सिल सोच साचा। तीर्थराज प्रयाग में रहने वाले वानप्रस्थ ब्रह्मचारी, ग्रस्त और उदासीन सन्यासी सब बहुत ही आनंदित हैं और 10-5 मिलकर आपस में कहते हैं कि भरत जी का प्रेम और शील पवित्र और सच्चा है। सुनत राम गुण ग्राम सुहाए, भारद्वाज मुनिवर पहियाए, दंड प्रणाम करत मुनि देखे, मूर्तिमंत भाग्य निज लेखे। श्री रामचंद्र जी के सुंदर गुण समूहों को सुनते हुए वे मुनि श्रेष्ठ भारद्वाज जी के पास आए। मुनि ने भरत जी को दंडवत प्रणाम करते देखा और उन्हें अपना मूर्तिमान सौभाग्य समझा। धाये उठाए लाए और लीने, दीन आशीष कृतारथ कीने, आसन दीन नाय सिर बैठे, चहत सकुच ग्रह जनु भज बैठे। उन्होंने दौड़कर भरत जी को उठाकर हृदय से लगा लिया और आशीर्वाद देकर कृतार्थ किया। मुनि ने उन्हें आसन दिया। वे सिर नवाकर इस तरह बैठे मानो भागकर संकोच के घर में घुस जाना चाहते हैं। मुनि पूछवे कछु यह बड़ सोचू, बोले ऋषि लख शील संकोचू, सुनहु भरत हम सब सुध पाई, विध कर तब पर किछु न बसाई। उनके मन में यह बड़ा सोच है कि मुनि कुछ पूछेंगे तो मैं क्या उत्तर दूंगा। भरत जी के शील और संकोच को देखकर ऋषि बोले, भरत सुनो, हम सब खबर पा चुके हैं, विधाता के कर्तव्य पर कुछ वश नहीं चलता। तुम गलान जिय जन करहु, समझ मात कर तूत, तात के कई दोष नहीं, गई गिरामति दूत, सियापत रामचंद्र पत, जय शरणम शंकर हरिओम, जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी,
दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। माता की करतूत को समझकर याद करके तुम हृदय में गिलानी मत करो। हे तात, केकई का कोई दोष नहीं है, उसकी बुद्धि तो सरस्वती बिगाड़ गई थी। यह कहत भल कहे नको, लोक वेद बुध सम्मत दो। तात तुम्हार विमल जस गाई, पाई लोकऊँ वेद बढ़ाई। यह कहते भी कोई भला ना कहेगा, क्योंकि लोक और वेद दोनों ही विद्वानों को मान्य हैं। किंतु हे तात, तुम्हारा निर्मल यश गाकर तो लोक और वेद दोनों बढ़ाई पावेंगे। लोक वेद सम्मत सब कही, जेहि पितु देई राज सो लहई। राव सत्य व्रत तुम्हि बुलाई, देत राज सुख धर्म बढ़ाई। यह लोक और वेद दोनों को मान्य है और सब यही कहते हैं कि पिता जिसको राज दे वही पाता है। राजा सत्यव्रती थे, तुमको बुलाकर राज्य देते तो सुख मिलता, धर्म रहता और बढ़ाई होती। राम गवनु बन आन रथ मूला, जो सुन सकल विश्व भय सूला। शोभावी बस रान अयानी, कर कुचाले अंतउ पछतानी। सारे अनर्थ की जड़ तो श्री रामचंद्र जी का वनगमन है, जिसे सुनकर समस्त संसार को पीड़ा हुई। वह श्री राम जी का वनगमन भी भावी वश हुआ। बेसमझ रानी तो भावी वश कुचाल करके अंत में पछताई। तैं तुम्हार अलप अपराधु, कहे सो अधमो अयान असाधु। करते हु राज तुमहि न दोषु, राम ही होत सुनत संतोषु। उसमें भी तुम्हारा कोई तनिक सा भी अपराध कहे तो वह अधम है, अज्ञानी और असाधु है। यदि तुम राज्य करते तो भी तुम्हें दोष न होता, सुनकर श्री रामचंद्र जी को भी संतोष होता। अवे अति कीनेहु भरत भल, तुम्हि उचित मत एव। सकल सुमंगल मूल जग, रघुवर चरण सनेव। सियापत रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। हे तात, अब तो तुमने बहुत ही अच्छा किया। यही मत तुम्हारे लिए उचित था। श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम होना ही संसार में समस्त सुंदर मंगल
मंगलों का मूल है। सो तुम्हार धन जीवन प्राणा, भूरे भाग को तुम ही समाना। यह तुम्हार आचरज नाता ता, दशरथ सुवन राम प्रिय भ्राता। सो वह श्री रामचंद्र जी के चरणों का प्रेम तो तुम्हारा धन, जीवन और प्राण ही है। तुम्हारे समान बड़भागी कौन है? हे तात, तुम्हारे लिए यह आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि तुम दशरथ जी के पुत्र और श्री रामचंद्र जी के प्यारे भाई हो। सुनहु भरत रघुवर मन माही, प्रेम पात्र तुम सम कोहु नाही। लखन राम सीता अत प्रीति, निस सब तुम्हें सराहत बीते। हे भरत सुनो, श्री राम जी के मन में तुम्हारे समान प्रेम पात्र दूसरा कोई नहीं है। लक्ष्मण जी, श्री राम जी और सीता जी तीनों को सारी रात उस दिन अत्यंत प्रेम के साथ तुम्हारी सराहना करते ही बीते। जाना मरम नहात प्रयागा, मगन होए तुम रे अनुरागा। तुम पर अस स्नेह रघुवर के, सुख जीवन जग जस जड़ नर के। प्रयागराज में जब वे स्नान कर रहे थे, उस समय मैंने उनका यह मर्म जाना। वे तुम्हारे प्रेम में मग्न हो रहे थे। तुम पर श्री रामचंद्र जी का ऐसा ही अगाध स्नेह है, जैसा मूर्ख विषयासक्त मनुष्य का संसार में सुखमय जीवन पर होता है। यह ना अधिक रघुवीर बढ़ाई, प्रणत कुटुंब पल रघुराई। तुम तो भरत मोर मत एहू, धरे दे है जनो राम सनेहू। यह रघुनाथ जी की बहुत बढ़ाई नहीं है, क्योंकि श्री रघुनाथ जी तो शरणागत की कुटुंब भर की पालने वाले हैं। हे भरत, मेरा यह मत है कि तुम तो मानो शरीरधारी श्री राम जी के प्रेम ही हो। तुम कह भरत कलंक यह, हम सब कहें उपदेश। राम भगत रस सिद्ध हित, भाय समऊ गणेश सियापति। रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। ओ मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवऊ से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। अब सो कृपा करऊ यही बात, सब तज भजन करें दिन राति। हे भरत, तुम्हारे लिए तुम्हारी समझ में यह कलंक है, पर हम सब के लिए तो उपदेश है। श्री राम भक्ति रूपी
रस की सिद्धि के लिए यह समय गणेश बड़ा शुभ हुआ है। नव वेदु बेमल तात जसु तोरा, रघुवर किंकर कुमुद चकोरा, उदित सदा अथ कहुना, घटहि न जग नव दिन दिन दूना। हे तात, तुम्हारा यश निर्मल नवीन चंद्रमा है और श्री रामचंद्र जी के दास कुमुद और चकोर हैं। वह चंद्रमा तो प्रतिदिन अस्त होता और घटता है, जिससे कुमुद और चकोर को दुख होता है, परंतु यह तुम्हारा यश रूपी चंद्रमा सदा उदय रहेगा, कभी अस्त होगा ही नहीं। जगद्रूपी आकाश में यह घटेगा नहीं, वरम दिन दिन दूना होगा। कोक तिलोक प्रीत अत करहि, प्रभु प्रताप रवो छवहि न हरहि, निस दिन सुखद सदा सब काहू, ग्रसहि न के कई कर तब राहू। त्रिलोक के रूपी चकवा इस यश रूपी चंद्रमा पर अत्यंत प्रेम करेगा और प्रभु श्री रामचंद्र जी का प्रताप रूपी सूर्य इसकी छवि को हरण नहीं करेगा। यह चंद्रमा रात दिन सदा सब किसी को सुख देने वाला होगा। केकई का कुकर्म रूपी राहु इसे ग्रास नहीं करेगा। पूरन राम सुप्रेम पीयूषा, गोरे अवमान दोष नहीं दूषा। राम भगत अवु अमय अगाहु, कीनेहु सुलभ सुधा वसुधाहु। यह चंद्रमा श्री राम जी के सुंदर प्रेम रूपी अमृत से पूर्ण है। यह गुरु के अपमान रूपी दोष से दूषित नहीं है। तुमने इस यश रूपी चंद्रमा की सृष्टि करके पृथ्वी पर भी अमृत को सुलभ कर दिया। अब श्री राम जी के भक्त इस अमृत से तृप्त हो लें। भूप भगीरथ सुर सर आनी, सुमिरत सकल सुमंगल खानी। दशरथ गुण गण बरन न जाहि, अधिक कहा जे सम जग माहि। राजा भागीरथ गंगा जी को लाए, जिन गंगा जी का स्मरण ही संपूर्ण सुंदर मंगलों की खान है। दशरथ जी के ग्रह समूह का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता। अधिक क्या, जिनकी बराबरी का जगत में कोई नहीं है। जासु सने सकोच बस, राम प्रगट भय आय। जे हरिहि नयनन कवौं,
निरखे नहीं अघाय सियापत, रामचंद्र पत जय शरणम, शंकर हरि ओम जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु से दशरथ अजर बिहारी, दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी, अब सो कृपा करहु एहि भांति, सब तज भजन करें दिन राति। जिनके प्रेम और संकोचशील के वश में होकर स्वयं सच्चिदानंद घन भगवान श्री राम आकर प्रकट हुए, जिन्हें श्री महादेव जी अपने हृदय के नेत्रों से कभी अघाकर नहीं देख पाए, अर्थात जिनका स्वरूप हृदय में देखते देखते शिव जी कभी तृप्त नहीं हुए। कीरति विदु तुम कीन अनुपा, जह बस राम प्रेम मृग रूपा, तात गिलाने करहु जिय जाए, डरहु दरिद्रहि पारसु पाए। परंतु उनसे भी बढ़कर तुमने कीर्ति रूपी अनुपम चंद्रमा को उत्पन्न किया, जिसमें श्री राम प्रेम ही हिरण के चिन्ह के रूप में बसता है। हे तात, तुम व्यर्थ ही हृदय में गिलानी कर रहे हो, पारस पाकर भी तुम दरिद्रता से डर रहे हो। सुना हूँ भरत हम झूठ न कही, उदासीनता पस बन रही, सब साधन कर सुफल सुहावा, लखन राम सिय दर्शन पावा। हे भरत, सुनो, हम झूठ नहीं कहते, हम उदासीन हैं, किसी को पक्ष नहीं करते, तपस्वी हैं, किसी को मुँह देखी नहीं कहते, और वन में रहते हैं, किसी से कुछ प्रयोजन नहीं रखते। सब साधनों का उत्तम फल हमें लक्ष्मण जी, श्री राम जी और सीता जी का दर्शन प्राप्त हुआ। तेहि फल करे फल दरस तुम्हारा, सहित पयाग सुभाग हमारा। भरत धन्य तुम जस जग जयऊ, कहे अस प्रेम मगन मोन भयऊ। सीता लक्ष्मण सहित श्री राम दर्शन रूप उस महान फल का परम फल यह तुम्हारा दर्शन है। प्रयागराज समेत हमारा बड़ा भाग्य है। हे भरत, तुम धन्य हो, तुमने अपने यश से जगत को जीत लिया है। ऐसा कहकर मुनि प्रेम में मग्न हो गए। सुनि मुनि बचन सभासद हर से, साधु सराही सुमन सुर बर से।
धन्य धन्य धुनि गगन पयागा, सुन सुन भरत मगन अनुरागा। भारद्वाज मुनि के वचन सुनकर सभासद हर्षित हो गए। साधु साधु कहकर सराहना करते हुए देवताओं ने फूल बरसाए। आकाश में और प्रयागराज में धन्य धन्य की ध्वनि सुन सुनकर भरत जी प्रेम में मग्न हो रहे हैं। पुलक गात ही राम सिय, सजल सरोरुह नैन। पुलक गात ही राम सिय, सजल सरोरुह नैन। कर प्रणाम मुनि मंडले, भूले गद गद बैन सियापत। रामचंद्र पत जय शरणम शंकर हरि ओम। जय जय सिया राम, जय जय हनुमान हरि की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजर बिहारी। दीन दयाल बिरद संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। अब सो कृपा करहु एहि भांति, सब तज भजन करें दिन राति। सुन सिय सत्य आशीष हमारी, पूर्ण होए मन कामना तुम्हारी। प्रविश नगर की जय, सब काजा हृदय राख कौशलपुर राजा। भरत जी का शरीर पुलकित है, हृदय में सीताराम जी हैं और कमल के समान नेत्र प्रेम अश्रुओं के जल से भरे हैं। वे मुनियों की मंडली को प्रणाम करके गदगद वचन बोले। बोलो शंकर भगवान की जय, पार्वती माता की जय, गणेश भगवान की जय, कार्तिक जी की जय, रामचंद्र भगवान की जय, सीता माता की जय। बोलो हनुमान बजरंग बली की जय। बोल तुलसा मैया, गंगे मैया, गैया मैया, संतोषी माता, पृथ्वी माता, कालका मैया की जय। बोल इंद्रदेव, चंद्रदेव, सूर्यदेव, पीरवा सुधवा भूमि बाबा की जय। बोलो हर हर महादेव शंभू।